जैसे कि आपके सामने मैं इसका बॉक्स खोलता हूँ। बॉक्स के नीचे एक गरारियाँ होती हैं। गरारी खोलने के बाद इसके अंदर हम देखते हैं कि गरारी स्पॉकेट ख़त्म पड़ा है। स्पॉकेट कैसे ख़त्म पता चलता है, इसके लिए आपको पहले स्पॉकेट की गरारी चेक करनी पड़ेगी। स्पॉकेट गरारी चेक करने के लिए उसके दांत होते हैं, दांत चेक करने हैं पूरे अच्छे से। फिर इसको अच्छे से क्लीन करके अच्छे से फिर इसके अंदर नया चेन सेट डालेंगे। चेन सेट के लिए हमने खाली चेन सेट का स्पॉकेट डालने, चेन सेट डालने हम इसके अंदर, क्योंकि कस्टमर का बजट कम है। लेकिन लास्ट टाइम इसका चेन सेट डालना ज़रूरी है, वरना इसका चेन सेट टूट जाएगा। इससे में कस्टमर फंस सकता है कि बाद में बोलेगा भैया आपने कैसे काम करा, चेन सेट टूट गया। फिर हमारी सुनेगा नहीं भैया कि अपने चेन सेट का स्पॉकेट डाला कुछ डाला, ऐसी कुछ बात नहीं होती, क्योंकि कस्टमर आगे आगे पलट सकता है। लेकिन आपके लिए पूरी सेफ बता दूँ कि आपकी कोई सी भी गाड़ी हो उसमें चेन सेट की दिक्कत हो तो आप चेन सेट डलवाइए, नहीं उसकी कड़ाई ना उसकी कड़ी कटवाइए, आप ना चेन कटवाइए, ना स्पॉकेट इसका नया डलवाइए। इसके चेन सेट के संग कंप्लीट डलवाओगे तो आपके लिए फ़ायदा रहेगा, कि बिना चेन सेट के डलवाओगे तो आपको गाड़ी आवाज़ ही करेगी। चेन कटवाओगे तो भी आवाज़ करेगी, स्पॉकेट डालोगे तो भी आवाज़ करेगी। तबीयत ख़राब है, इसलिए मैं वीडियो